चाइना ने फिर से सबको चौंका दिया। इस बार पहाड़ चढ़ने के लिए एक और भी लंबा एस्केलेटर बना दिया गया है। सीधा ले जाता है पहाड़ की चोटी तक। ना थकान ना रुकावट। लेकिन असली खेल तो ऊपर शुरू होता है। वहां हवा में झूलता है एक ग्लास ब्रिज, जहां से लोग बंजी जंपिंग करते हैं। फिर पहाड़ों के किनारे रस्सियों पर साइकिल चलाते हैं। नीचे खाई, ऊपर थ्रिल और हर कदम पर कमाई। चाइना को पता है, लोग डरने नहीं आते, डर का मजा लेने आते हैं। और इसी साइकोलॉजी से वो कमा रहा है करोड़ों।